हे फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका फीन इज लाइव पर। अगर आप बीजीएमआई के फैन हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मजेदार होने वाली है। आज हम करेंगे एक यूनिक टेस्ट, नॉर्मल बगी वर्सेस मकलैरन F1 बगी। कौन सी बगी की आवाज है ज्यादा तेज है। इस वीडियो में हम दो अलग अलग पर्सपेक्टिव देखेंगे, एक प्लेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से और दूसरा एनिमी के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप खुद सुनेंगे और डिसाइड करेंगे कि कौन सी बगी की आवाज ज्यादा लगती है। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की धमाकेदार वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो जैसे कि हमने देखा, नॉर्मल बगी और मकलैरन बगी की आवाजों में काफी फर्क है। एनिमी के पीओवी से और सेल्फ ड्राइव के दौरान नॉर्मल बगी की आवाज ज्यादा थी। लेकिन ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। क्या बीजीएमआई में पैसा लगाने वाले प्लेयर्स को एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल रहा है, या फिर ये सिर्फ एक ग्लिच है? मैक्लारन बगी की साउंड कम होने का गेम प्ले पे कोई इम्पैक्ट है, या ये सिर्फ एक कॉस्मेटिक चेंज है? आपको क्या लगता है? क्या ये बीजीएमआई का इंटेंशनल फीचर है या सिर्फ एक छोटी सी टेक्निकल प्रॉब्लम? नीचे कमेंट्स में अपनी राय जरूर दें। हम आपके थॉट्स का इंतजार कर रहे हैं।